शोल्डर वर्कआउट के टाइम क्लिकिंग या पॉपिंग साउंड आती है तो क्या ये डेंजरस है? डे 97 आज किया मैंने शोल्डर का वर्कआउट। अगर सिर्फ आवाज आ रही है, उसके साथ पेन, स्वेलिंग या वीकनेस नहीं है, तो कई केसेस में ये नॉर्मल जॉइंट मूवमेंट या टेंडन मूवमेंट की वजह से हो सकता है। लेकिन अगर क्लिकिंग के साथ शार्प पेन, इनस्टेबिलिटी या मूवमेंट में दिक्कत हो तो उसे इग्नोर मत करो। हर साउंड इंजरी का साइन नहीं होता, लेकिन हर साउंड को इग्नोर करना भी स्मार्ट नहीं है। अपनी बॉडी के सिग्नल समझो। जिम में सिर्फ हैवी लिफ्ट करना नहीं, सेफ लिफ्ट करना भी जरूरी है। डे 97 कंप्लीट कमेंट सेफ ट्रेनिंग अगर तुम भी ईगो से पहले हेल्थ को इंपॉर्टेंस देते हो।